गृहଙ୍କ आगरे मोहन रखिले दाबी असुविधा संपर्क रे सबु बखाणिले मोहन को प्रतिश्रुति देले साहा। रांची रे बसिछि पूर्वांचल जोनाल परिषदर बैठक। 4 राज्य जोग दैथिबा बेले एही सम्मेलन रे केंद्र गृहमंत्री अमित शाह उपस्थिति रे निजर दाबी रखिछंती मुख्यमंत्री मोहन माझी। विशेषकर इंटरनेट और बैंकिंग सेवा बढ़ाइबाकू केंद्र निकटरे दाबी रखिछंती मुख्यमंत्री। झारखंड, बिहार, पश्चिमबंग और ओडिशा को नहीं पूर्वांचल जोनाल परिषद बैठक रे पूर्वांचल समस्या नहीं आलोचना होईछि। केंद्र गृहमंत्री अमित शाह उपस्थिति रे निज निज राज्यर समस्या उपस्थापन करने सह दाबी रखिछंती संपृक्त राज्यर मुख्यमंत्री। रांची रे आयोजित बैठक रे मुख्यमंत्री मोहन माझी जोग देई 1 वर्ष भितरे ओडिशार उपलब्धि करने सह किछि प्रमुख दाबी रखिछंती। एही प्रमुख दाबी मध्यरे रहिछि राज्यर ग्रामांचल मोबाइल नेटवर्क बढ़ाइबा, 1631 बैंक नथिबा ग्राम पंचायत रे स्थायी शाखा खोलिबा, केंद्र सरकार एने बैंक गुडी को निर्देश देबाकू मुख्यमंत्री को अनुरोध, संपृक्त अंचल रे उत्तम इंटरनेट सुविधा पाई पदक्षेप नेबाकू कले दाबी। 27तम पूर्वांचल जोनाल परिषद बैठक रे मुख्यमंत्री मोहन माझी राज्य सरकार को सफलता और उपलब्धि को अवगत कराइथिले। ओडिशा पुष्टि मिशन, मुख्यमंत्री कन्या विवाह, सुभद्रा योजना, पोषण अभियान नहीं ओडिशा सफलतार कथा कहिथिले मोहन माझी। ता सहित महिला और शिशु प्रति निर्यातना हार को नुआ सरकार कमाई परिछंती। बैठक रे पूर्वांचल राज्यर आभ्यंतरीण सुरक्षा, माओ समस्या, राज्य मध्य समन्वय और विभिन्न आंचलिक प्रसंग उपरे आलोचना होईछि। मुख्यमंत्री मोहन माझी छड़ा अन्य राज्य सेमानक दाबी और समस्या रखिछंती। रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।